Good morning everyone. Today we will learn about words with CK sound. ठीक है, CH का साउंड होता है च च और CK का साउंड क. ठीक, लाइक SACK सैक सैक. ठीक है, तो जहाँ पे भी CK लिखा हुआ है वहाँ पे हम क प्रोनाउंसिएट करेंगे. ठीक है ना. मोस्टली ये जो CK होता है बहुत सारे नॉर्मल डे टू डे वर्ड्स में भी वो सबसे लास्ट में ही लिखा हुआ मिलेगा आपको. तो ये आपको याद रखना है कि जो CK का साउंड होता है वो होता है क. लाइक SAK सैक, JACK जैक, LACK लैक. ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि CK का साउंड आ रहा है क. RACK रैक, LICK लिक, KICK किक, CICK चिक. तो देखिए CH यहाँ पे दोनों एग्जाम्पल्स आपको मिल गए. जो CH का साउंड है उसका आपको आ रहा है च और I और CK का आ रहा है क, चिक चिक. THICK थिक. ठीक है, COCK कॉक, LOCK लॉक, ROCK रॉक रॉक. ठीक है. CL प्रीवियस वीडियोस में भी आपने देखा होगा कि जो ऐसे वर्ड्स होते हैं अल्फ़ाबेट जो अगल बगल में लिखे होते हैं कुछ बहुत, उनका साउंड हम मर्ज करके लेते हैं. जैसे CL का साउंड हम लेते हैं क्ल. ठीक है, क्ल. ओ का साउंड हमने लिया ओ. ठीक है, तो यहाँ पे ओ का साउंड हम लोग ओ ले रहे हैं. क्या ले रहे हैं? ओ. क्लॉक क्लॉक, NECK नेक, CHECK चैक चेक. ठीक है, LUCK लक. यहाँ पे देखिए TR. अब प्रीवियस वीडियो से आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि जो ऐसे वर्ड्स होते हैं TR, GR, SR, PR, इनका साउंड हम क्या लेते हैं. तो TR ट्र, TR ट्र. यू का साउंड अ, क ट्रक. तो जब TR का साउंड ट्र है तो FR का क्या होगा? फ्र. तो फ्र ओ क फ्रॉक. ठीक है. नॉक. साइलेंट वर्ड्स की हमने बात की थी लास्ट वीडियोस में भी. तो जो साइलेंट वर्ड्स होते हैं उसका एक सेपरेटेड वीडियो रहेगा, सेपरेट वीडियो, तो वो आप देख लीजिएगा. नॉक, ये नॉक लिखा हुआ है, लिखा हुआ के है पर जो इसका प्रोनाउंसिएशन है वो नॉक कर रहे हैं. तो यहाँ कहीं ना कहीं के क्या हो जाता है? साइलेंट. ऐसे और भी काफ़ी सारे वर्ड्स हैं जो साइलेंट हो जाते हैं. तो KNOCK नॉक. अब FR होता है फ्रा, तो BL क्या होगा? ब्ला. BL ओ, तो ये हो गया ब्लॉक. क्या हो गया? ब्लॉक. SHOCK SH का साउंड होता है श. इसकी भी एक सेपरेट वीडियो है. आपको जितने भी वर्ड्स हैं उन सब के लिए हमने अलग अलग वीडियोस बना रखी हैं. आप प्लीज़ जा कर के देखिए, आपको रीडिंग करने में बहुत इजी हो जाएगा. SH का साउंड है श ओ क शॉक. ठीक है, CK का साउंड हमने लिया है क, शॉक. BR. अब इन वर्ड से तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि क्या होगा. BR का साउंड ब्रा ई क ब्रीक. ठीक है. CL का साउंड क्ल क्लिक क्लिक, CLICK क्लिक. TRICK ट्र ई क ट्रिक. ST का साउंड होगा स्ट ई क स्टिक. ठीक है, बहुत इजी वर्ड्स हैं. आई होप आपको ये सब समझ में आया हो और आप प्रीवियस वीडियोस भी देखिए और ज़्यादा क्लैरिटी के लिए. थैंक्स फॉर वॉचिंग.